আপনাদের সকলকে আমি গণেশ চতুর্দশী উপলক্ষে গণেশ চতুর্থী উপলক্ষে আপনাদের সকলকে আমার তরফ থেকে শুভেচ্ছা জানাই অভিনন্দন জানাই আমাদের গণপতি বাপ্পার তার কৃপা যেন আপনাদের উপর বর্ষিত হোক বাংলার যে অর্থনীতির যে হতশ্রী চেহারা বাংলা থেকে শিল্প চলে যাচ্ছে কারখানা চলে যাচ্ছে বাংলা পরিযায়ী শ্রমিক পাঠাচ্ছে অন্যান্য রাজ্যে এর যেন পরিবর্তন হয় বাংলার শ্রীবৃদ্ধি ঘটে বাংলা বর্তমানে ঋদ্ধি এবং সিদ্ধি দুটোই হারিয়ে ফেলেছে তার যেন আবার আগমন এই বাংলায় ঘটে আজকে যেহেতু সব কটা লোক জানে আজকে গণেশ চতুর্থী আছে সঙ্গে যে আজকে আজকে প্রদূষণ আছে তো আমি সব থেকে আগে তো পুরো আমাদের দেশ দেশে যতগুলো লোক আছে সবাইকে আমি গণেশ চতুর্থীদের হার্দিক শুভেচ্ছা জানাবো আর আমরা এই গণেশ পূজা লাস্ট দশ বছর থেকে প্রত্যেক বছর করে যাচ্ছি আর গণপতি বাপ্পা আমাদেরকে দেখছে প্রত্যেক বছর আমাদের এই আছে বিশাল রূপ ধারণ করছে সব আশীর্বাদ ওনারই আছে আমাদের এই ইলেকট্রিক মার্কেট আছে আর যতগুলো আমাদের মেম্বার আছে মেম্বারদের সাপোর্ট থেকেই পূজোটা হয় কিভাবে এটা তো আমাদের এখন কমিটি সব ডিসাইড করছে যতটা হচ্ছে প্রত্যেক বছর আমরা আর কত বড় হতে পারে আমরা চাইছি যে এরকম বোম্বেতে গণপতি পূজা হয় সেই রকমই কলকাতার সব থেকে বড় পূজা আমাদের এই ইজরা গণপতি মহারাজ যে আছে এনাকে বানাবার চেষ্টা করছি তার মধ্যে নিজের গণপতি বাপ্পাই আমাদেরকে সাপোর্ট করবে আজকে সকালবেলা এসেছিলেন আমাদের পঁয়তাল্লিশ নম্বর ওয়ার্ডের পার্শ্বদ শ্রী সন্তোষজি পাঠক এখন কিছুক্ষণের মধ্যেই সুকান্ত মজুমদার সাহেব আসার কথা আছে তারপরে অন্য অন্য অনেকগুলো বিশেষ অতিথিরা কথা আছে ওনারাও সব আসবেন धन्यवादी आयोजन सबसे पहले आपके मंच के माध्यम से आपके न्यूज के माध्यम से मैं पूरे देश के जितने भी ब्रह्मांड में जितने भी लोग हैं उनको गणेश पूजा की हार्दिक शुभकामनाएं एवं बधाई देता हूँ आदरणीय अध्यक्ष श्री उमाकांत जी अग्रवाल वर्किंग प्रेसिडेंट श्री कौशल पांडे जी जनरल सेक्रेटरी श्री पवन पांडे जी वर्किंग प्रेसिडेंट ओम प्रकाश चौ मुन्ना सिंह और जितने भी उनके साथ में कार्यकर्ता हैं उन सबों को पहले बधाई देता हूं कि उन्होंने इसे गणेश पूजा को बहुत छोटे रूप में पहले चौवन नंबर जिला के अंदर में किया जाता था लेकिन आज गणेश जी महाराज की इतनी बड़ी कृपा है कि जहाँ से बंगाल की अर्थव्यवस्था संभाली जाती है वहाँ पे आप विराजमान हैं तो मैं यही कहना चाहूँगा कि गणेश पूजा के इस युवा अवसर पर जो कि नवयुवक नागरिक संघ इसे करती आई है और हम चाहेंगे कि ये पूजा पूरे भव्य रूप से पूरे भारत में वर्ष में मनाया जाए क्योंकि तो गणेश जी का एक ऐसा नाम है कि इनका नाम लेते ही सारे दुख हल लेते हैं वो स्वयं ले लेते हैं और जब कोई अच्छी काम की शुरुआत होती है तो गणेश जी महाराज का नाम लेके ही किया जाता है तो मैं यही कहूँगा आज इस पावन दिन पे कि सभी देश के सभी विश्व के सभी नागरिकों को भगवान सदबुद्धि दे और उस पर अपनी कृपा बनाए रखे देखिए ये इजराय के महाराजा हैं और यहाँ लगभग तेरह साल से गणेश पूजा किया जा रहा है पिछले साल भी हमारे केंद्रीय मंत्री और प्रदेश अध्यक्ष के डॉक्टर सुखांधु मजुमदार जी आए थे और कई सारे एम भी हमारे आए थे इस बार भी हमारे डॉक्टर सुकांतो मजूमदार जी आज आ रहे हैं और कल यहाँ परसम हो सकता है हमारे एल विरोधी दल के नेता सुभेन्द्र अधिकारी भी यहाँ पर उपस्थित रहेंगे उनतीस तारीख को हमारे दुवराजपुर के एम भी रहेंगे खाना पुल के मेले भी यहाँ पर उपस्थित होंगे हमारे सजा उपस्थित होंगे जी उपस्थित रहेंगे ये इलेक्ट्रिक मार्केट और इजरा स्ट्रीट स्ट्रीट क्या मिलाकर गणेश जी इजरा स्ट्रीट के महाराजा यहाँ हर साल विराजमान होते हैं और हर साल यहाँ पर साड़ी वितरण भी होता है सुंदरकान भी होता है और उनतीस तारीख को जागरण भी होगा और करके उनतीस तारीख को हम लोग इजरा स्ट्रीट के महाराजा जी का विदाई करते हैं देखिये ये प्रत्येक वर्ष हम लोग इजरा स्ट्रीट में नवयुवक नागरिक संघ हमारी संस्था जो है उसके तले गणेश चतुर्थी का पर्व तो मनाते ही हैं गणेश भगवान का पूजा तो करते ही हैं साथ ही साथ समाज को एक संदेश देने का कार्य करते हैं कि समाज में जिस प्रकार से लोगों के पास में जिनके पास में खाने का मतलब वो नहीं है वो सब व्यवस्था अंग वस्त्र ये सब करके एक जो समाज में एक सोशल एक्टिविटी दिखाने का काम वो नवयुवक नागरिक संघ की संस्था और हम लोग मिल करते हैं गणेश चतुर्थी के उपकक्ष में ये लगभग चौदह साल ये पंद्रहवा साल है हम लोगों का फिफ्टीन ईयर्स ये तीन ये तीन दिनों का होता है कार्यक्रम फर्स्ट दिन में हम लोग पूजा करते हैं दूसरे दिन हम लोग सुंदरकांड वगैरह और जागरण का कार्यक्रम करते हैं और तीसरे दिन प्रसाद वितरण और भोग वितरण का कार्यक्रम करते हैं देखो उन्हें केंद्रीय सह शिक्षा मंत्री राज्य सह शिक्षा मंत्री উনি আসছেন এটা আমাদের জন্য মানে খুব সৌভাগ্য আর এই সংস্থা অত বড় কার্যক্রমটা এটা করে আর অত সোশ্যাল অ্যাক্টিভিটি আছে যার জন্য সব লিডারশিপটা চায় এই পুজোতে আমরা যোগদান করতে পারি আসতে পারি এখানকার যেই রকম ব্যবসায়ী ক্ষেত্র এটা এজরা স্টেট একটা ব্যবসায়ী অঞ্চল এখানে ব্যবসায়ীরা মিলে এই পুজোটা করে সেই জন্য সবাই চায় যে এই পুজোতে পৌঁছে এই পুজোটার নাম আর ভালো করতে পারে আপনার অন পান্ডে আমি এই সংস্থার জেনারেল সেক্রেটারি